जय हिंद दोस्तों, आज हमारे पास आई है महिंद्रा की सेंचुरो बाइक। और कस्टमर की कंप्लेंट ये है कि बाइक चलते चलते जो है वो बंद पड़ गई है, पूरी तरह से बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो हमने इसका किक लगा के चेक किया तो इसका किक पूरी तरह से जाम है। कारण क्या रहा? कारण रहा ये कि इसकी जो मैग्नेट कोयल है, मैग्नेट कोयल पूरी तरह से इसकी ख़राब हो चुकी है। किस कारण से ख़राब हुई है दोस्तों मैग्नेट के पीछे जो वन वे लगी हुई होती है, उसमें जो नट है वो पूरी तरह से खुल गया है, जिसने इस कोयल को बिल्कुल डैमेज कर